अगर आप भी अपनी उंगलियां चटकाते हैं और आपको ये सुनना पड़ता है अपने बड़ों से कि उंगलियां मत चटकाओ वरना उंगलियां मोटी हो जाएंगी या आपको अर्थराइटिस हो जाएगा। एक्चुअली हमारी जो उंगलियां होती हैं उनके जॉइंट्स में जॉइंट कैप्सूल होता है और उसमें साइनोवियल फ्लूइड होता है। जनरली उसके अंदर बबल्स होते हैं और जब भी हम चटकाते हैं, एक्सट्रीम मूवमेंट करते हैं, तो उस फ्लूइड के अंदर बबल्स फूट जाते हैं नेगेटिव प्रेशर बनने की वजह से। वो आवाज़ उन बबल्स के फूटने की होती है, उन बबल्स के बर्स्ट होने की होती है। तो इट इज़ कम्प्लीटली नॉर्मल, इससे कोई अर्थराइटिस नहीं होता और इससे आपकी उंगलियां बिल्कुल मोटी नहीं होती।